फ्रेंड आज हम ये ओप्पो a1k मॉडल है, तो इसका जो हमें ये बैटरी जो है इसका फूल चुका है और इसका बैटरी मार्केट में अभी नहीं मिल रहा है। तो हमने एक सेलकॉन कंपनी का बैटरी लिया और वो बैटरी को इसका आईसी जो है उस पर रिप्लेसमेंट करेंगे। ये वाला जो आईसी, तो ये आईसी हम निकाल के उस पर रिप्लेस करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिए।